हेलो गाइस, क्या आपके पास भी सैमसंग का सस्ता स्मार्टफोन है? तो इस वीडियो में आपको ऐसा फीचर बताऊंगा कि जो कि सिर्फ सैमसंग के फ्लैगशिप स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। तो इसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद नोटिफिकेशन में जाइए। नोटिफिकेशन में आपको एक ऑप्शन दिखेगा ब्रीफ पॉपअप सेटिंग्स का, इसे ओपन कीजिए और इसमें ऑप्शन दिखेगा एज लाइटनिंग स्टाइल। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ स्टाइल्स मिलेंगी। दोस्तों, ये नोटिफिकेशंस की स्टाइल है, इसे आप किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं और ये जो आपको नोटिफिकेशन दिख रही है इसी तरह आएगी जो भी आपके पास नोटिफिकेशन आएगी। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।